नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बताने वाले हैं सर्दी जुकाम और खांसी के 15 आसान उपाय। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आजकल जैसे जिस तरह से मौसम बदल रहा है, ऐसे में सर्दी जुकाम आम समस्या हो गई है। कई लोग इसकी एलोपैथी दवा लेते हैं, जो हमेशा फ़ायदा के साथ कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होता है। लेकिन हमारे आसपास कुछ चीज़ें हैं, जिनकी मदद से सर्दी जुकाम को आप ख़त्म कर सकते हैं। आजकल जिस तरह से मौसम बदल रहा है, उसका सीधा असर हमारी सेहत पर होता है। ऐसे में कोरोना महामारी के दौरान अगर किसी को ज़रा भी सर्दी जुकाम हो जाए तो मन में घबराहट होने लगती है और इसके लिए कई तरीके अपनाते हैं या ढेर सारी दवा का सेवन भी करते हैं। लेकिन हमारे आसपास मौजूद चीज़ें सर्दी जुकाम को जड़ से ठीक कर सकती है। तो आइए जानते हैं। सभी घरों में तुलसी पूजनीय है। हिंदू धर्म में तुलसी के पत्ता का खास महत्व है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भी तुलसी का प्रयोग होता है। जुकाम और खांसी में तुलसी अमृत के समान है। इसके लिए तुलसी के पत्तों का काढ़ा बनाकर पिए, बहुत जल्दी आराम मिलेगा। आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची का पाउडर और कुछ बूंदे नींबू के रस डालकर मिला लें। इस सिरप को दिन में 2 बार सेवन करें। खांसी जुकाम में राहत मिलेगी। जितना हो सके गर्म पानी पिएं। गले में जमा कफ निकलेगा और आराम महसूस होगा। गर्म पानी स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक है। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता है, क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले पीने से तेज़ी से आराम मिलता है। इसके साथ ही हल्दी इन्फेक्शन को भी नहीं होने देती। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम और सर्दी में आराम मिलता है। यह बहुत ही पुराना देसी नुस्खा है। चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन करें। इन तीनों चीज़ों के सेवन से खांसी सर्दी जुकाम में आराम मिलता है। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं, जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और नमक मिलाएं। अब इसे खा लें। इसके रस से गला खुल जाएगा और कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन को भून लें और गरम-गरम ही खा लें। यह हो सकता है आपको थोड़ा तीखा जैसा लगे या स्वाद पसंद न आए, लेकिन स्वास्थ्य के लिए यह बहुत ही लाभदायक है। अनार का जूस लेकर थोड़ा अदरक और पिपली का पाउडर डालकर पीने से खांसी में आराम मिलता है। खांसी सर्दी में आधी चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। काली मिर्च की तासीर गर्म होती है। इसके सेवन से सर्दी खांसी में आराम मिलता है। सूप, चाय, गर्म पानी आदि गर्म पदार्थों का सेवन करें। ठंडे पानी या ठंडे पदार्थों का सेवन बंद कर दें। सोते समय दोनों नाकों के छिद्रों में 2-2 बूंद सरसों का तेल डालकर सोएं। इससे नाक के सभी प्रकार के रोग दूर होंगे तथा सर्दी जुकाम में लाभ मिलेगा। 7-8 मुनक्का पानी में डालकर उबालें। जब पानी आधी रह जाए तो मुनक्का निकालकर खा लें और पानी पी लें। इससे बहती नाक और जुकाम में आराम मिलता है।
थोड़ा अदरक को कूट लें, उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला दें। हम किसी बर्तन में रखकर गैस पर पका लें। जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसे खा लें। दिन में 2-3 बार करें, जल्द आराम मिलेगा। दोस्तों, ये थे सर्दी खांसी जुकाम के घरेलू नुस्खे। आपको ये उपाय कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताइए। और आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, जिससे सभी को सही जानकारी मिल सके। धन्यवाद।